हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सब। ओ नो, ये क्या, इतने सारे डम्पर, ये यहाँ पर क्या कर रहे हैं। चलो देखते हैं। ये देखो कितना प्यारा डम्पर है, वाह वेरी नाइस। चलो देखते हैं इसमें क्या है। ओ नो, ये क्या, इतनी सारी गेंद, ये यहाँ पे क्या कर रही है। और इतने सारे ट्रक इन गेंदों को लेकर कहाँ जा रहे हैं। ट्रक तो इन गेंदों को पानी में लेके जा रहा है। चलो इनको लेके चलते हैं। चलो हम एक एक करके इन गेंदों को पानी में डाल देते हैं। 1 2 3 4। ये देखो बच्चों, गेंद कैसे तैर रही है, वाह। ओ नो, ये क्या, ये तो प्यारी सी गुड़िया है। चलो इसको पानी में तैरा देते हैं। चलो इसको पानी में छलांग लगवाते हैं इसकी, वाह डिचुम डिचुम, वाह। चलो चलो अब दूसरा ट्रक लेके आते हैं। ये रहा हमारा दूसरा ट्रक, चलो इसको लेके चलते हैं। चलो हम तालाब के पास आ चुके हैं। चलो इस एक एक करके सभी गेंदों को पानी में डाल देते हैं। 1 2 3। वाह, ये देखो पानी में कितनी सारी गेंदें हो गई। चलो और गेंद लेके आते हैं। ये देखो जो ऑरेंज कलर का ट्रक, चलो इसको भी लेके चलते हैं। वाह, इसमें देखो कितनी प्यारी डॉल है इस ट्रक में। चलो, अरे रुको रुको, तालाब आ गया। चलो उसको पानी में डाल देते हैं गेंदों को, जल्दी जल्दी। इस वाली डॉल की भी पानी में डुबकी लगवाते हैं। ये ले जूम। ये रहा हमारा लास्ट वाला ट्रक। ये देखो इसमें डॉल कैसे खड़ी हुई है। चलो चलो जल्दी से चलो। चलो पहले डॉल को उठा लेते हैं यहाँ से। चलो इस डॉल से इस गेंद को लात मरवाते हैं। चलो अब इसको भी लात मारो। ये देखो गाइस, कितनी सारी गेंद है, वाह। ये पानी में कितनी अच्छी तरह तैर रही है, देखो।